रिएक्शन, भाई देख रहे हो रिएक्शन। तो हेलो गाइस, वेलकम बैक अगेन। तो कैसी है मेरी यूट्यूब चैनल में, उम्मीद करता हूँ आप लोग एकदम से बढ़िया होंगे। तो कैसे आज की वीडियो की शुरुआत भाई कुछ इस तरह की लोकेशन से कर रहे हैं। दोस्तों गाइस हमारे साथ हमारा भाई भी आया, तो भाई कॉन्ग्रेचुलेशन भाई ने न्यू बाइक ली है। तो भाई ने ली है भाई वर्जन 3 बाइक का नाम है मॉन्स्टर और हमारी भाई डोरा। तो आज हम जा रहे हैं भाई इसके टायर चेंज करवाने के लिए। भाई आज बहुत बड़ा अपग्रेड होने वाला बाइक में, भाई इसमें आज बड़े वाले टायर लगने वाले हैं। तो गाइस हमारा भाई भी जा रहा है हमारे साथ। इसकी भाई होने वाली है सर्विस भाई ने, क्योंकि बाइक ली है भाई ये भाई ना एक बार प्रॉपर सर्विस करवाना चाहते हैं। भाई निकल के हम आपको सीधा आगे। सो गाइस अभी हम यहाँ से निकल गए हैं भाई। यहाँ से हमारे हाथ में भाई जैसे कोई भी गाड़ी आ जाए हम आज तक चलाएंगे नहीं। ये देखना भाई इंडिकेटर भी नहीं देते भाई, सीधे बंदे मुड़ जाते हैं यार, पता ही नहीं उनको कुछ भी। थोड़ा सा भाई को आगे जाने देते हैं। आए थे अपने भाई के पास। भाई क्या हाल है? तो गाइस हमने भाई से ले लिए भाई टायर। भाई ये कौन सा टायर है? ये डनलप का डनलप है, ये रोस्टर 2। तो भाई की यहाँ पर शॉप, तो भाई अंदर चल के आपको भाई टायर दिखाते हैं। भाई लाइट बंद है भाई ना, अभी भाई दुकान गई अभी, और अभी स्टॉक वगैरह भी खत्म है। अभी भाई स्टॉक आ रहा है भाई पूरी भाई ऊपर तक भाई टायर लगने वाले हैं यहाँ पर। थोड़ा टाइम हुआ है शॉप को लोगे, तो अभी ज़्यादा टाइम नहीं हुआ। गाड़ियों वगैरह में भी टायर वगैरह चाहिए होंगे तो मोटे मिल जाएंगे। बाकी ये सारी स्पोर्ट्स बाइक के R15 ड्यूक वगैरह हर एक बाइक में लग जाते हैं। तो किसी भी बाइक के चाहिए होंगे टायर वगैरह आप भाई मेंशन कर देगा। तुमसे ना उठाए, टायर में हवा निकालू थोड़ी, टायर में हवा निकाल। गाड़ी आई गाड़ी। भाई अभी देखना भाई टायर भाई अभी तक नहीं फट रहा है। देखिए भाई अभी तक नहीं भाई टायर फटा भाई, इतना ज़्यादा बर्नआउट मारा। तो भाई अभी बाइक का ना यार टायर खोल दिया यहाँ पर भाई आगे वाला। तो भी भाई टायर वाला फिर, हाँ मैं भी उधर ही था। शांत हो गया फिर वो पहले यार वो रुक ही नहीं रहा था, फिर मारने गिर गया, शांत होके बैठ गया, ऐसे कर रहा है भाई लगी बड़ी। राइडिंग जैकेट बचा ले। तो भाई यार अभी ना पहले वाले टायर में ना थोड़ा सा कटता, तो भाई ने भाई हमें फ्री में भाई चेंज करके दिया टायर फिर से। तो हमारे साथ आज हमारा EM स्टंट। तो भाई यहाँ से हम जा रहे हैं भाई राइड करते हुए रिंग रोड के लिए। तो भाई आपको मिलते हैं आगे। चलो गाइस अभी देखना वेली आगे लोग भी जा रहे हैं, रिएक्शन मिल जाएंगे। ठोका नहीं, टायर इधर किया। देख रहे हो आने भाई भाई मानता भाई इस नंबर विली मारा है यार। अब मार गाइस, अभी रिएक्शन चेक करना गाइस।
ओए ये क्या कर रहा है ये? वैसे बाइक में हो गया पेट्रोल ख़त्म, तो भाई भाई ने डलवा लिया अभी पेट्रोल। तो अभी देखना भाई खतरनाक रिएक्शन आने वाले हैं। भाई देख रहे हो रिएक्शन, रिएक्शन देख रहे हो भाई बच्चों के। देख रहे हो रिएक्शन, रिएक्शन भाई, देख रहे हो रिएक्शन, देख रहे हो भाई रिएक्शन, देख रहे हो भाई बच्चों के। देखो भाई रिएक्शन। हाँ आंटी का रिएक्शन देखा? हाँ फिर से मत गाए वेली। ये बच्चा बोला भाई वेली मार के दिखाओ। कुछ करना भाई, देख रहे हो भाई, भाई देखो भाई रिएक्शन, भाई रिएक्शन चेक करो गाइस, देख रहे हो रिएक्शन भाई, लड़की की रिएक्शन चेक करो भाई। यम नीचे कर ले, नीचे चल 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 चल। देख रहे भाई पावर मिली, देख रहे हो रिएक्शन। भाई देख रहे हो भाई पावर बिजली पे भाई क्या रिएक्शन था भाई। ये देखना भाई अभी, भाई देख रहे हो रिएक्शन। अरे भाई मैटाडोर भी आ गए, देखना गाइस अभी। ये देख रहे हो भाई। तो भाई आज की वीडियो के साथ खत्म करते हैं। जिसके हमारे भाई को अगर भाई टायर चाहिए तो भाई बाइक के इंस्टाग्राम का लिंक आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो भाई आप बाइक के साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। बस रहो, मस्त रहो, खाते पीते रहो, बाय।